प्यारे विद्यार्थी दोस्तों, आपकी किताब में एक अर्थपूर्ण इंसानियत को दर्शाने वाला पाठ है जिसका नाम है चिड़िया उड़ गई। तो आज हम यह पाठ पढ़ेंगे और देखेंगे इस पाठ से हमें कौन सी सीख मिलती है। चिड़िया चिड़िया बच्चे चिल्लाए। आज मनोज चिड़िया लेकर कक्षा में आया था। चिड़िया यानी पंछी, पक्षी, अ बर्ड। चिड़िया के पैर बंधे थे, वह उड़ नहीं सकती थी। बच्चे उसे छूने लगे। चिड़िया घबरा गई। किसी ने पूछा, चिड़िया तुम्हें कहाँ मिली? मनोज ने गर्व से कहा, 2 रुपये देकर खरीदी है। इतने में अध्यापक कक्षा में आए। सभी चुप हो गए। तो इस परिच्छेद से हमने क्या जाना कि मनोज ने एक चिड़िया खरीदी है 2 रुपये देकर और उसे वह अपनी कक्षा में लेकर आया है। आगे देखेंगे। अध्यापक समझ गए कि आज कुछ खास बात है। उन्होंने पूछा, क्या बात है? सभी बच्चे मनोज की ओर देखने लगे। मनोज तुम बोलो, क्या बात है? अध्यापक ने पूछा। मनोज खड़ा हुआ। तभी कुछ बच्चे बोले, वह चिड़िया ले आया है। अच्छा, कहाँ है वह? अध्यापक ने मनोज से पूछा। मनोज ने बेंच के नीचे से चिड़िया निकाली। चिड़िया इतनी घबरा गई थी कि वह आवाज भी नहीं कर रही थी। अध्यापक ने मनोज से पूछा, तुम इसे कहाँ रखोगे? पिंजड़े में, मनोज ने जवाब दिया। अध्यापक ने पूछा, लेकिन चिड़िया कहाँ रहती है? मनोज ने कहा, पेड़ पर। अध्यापक ने पूछा, मनोज यदि तुम्हें अच्छा खाना पीना दिया जाए और तुम्हें कमरे में बंद कर दिया जाए तो तुम्हें कैसा लगेगा? मनोज चुप रहा। अध्यापक ने कहा, देखो मनोज, पिंजड़े में इस चिड़िया को दुख होगा। बच्चों, आज़ादी सबको प्रिय होती है। यह चिड़िया अपना दुख कह नहीं सकती, लेकिन हमें सोचना चाहिए। बोलो बच्चों, तुम्हें क्या लगता है? चिड़िया को पिंजड़े में रखे या छोड़ दे? छोड़ दे, सभी ने एक आवाज में कहा। मनोज, तुम क्या सोचते हो? अध्यापक ने पूछा। सर, इसे छोड़ दे, मनोज ने दबी आवाज में कहा। यहाँ पर अध्यापक ने बच्चों को एक बहुत अच्छी सीख दी। कौन सी सीख? कि पंछियों को पिंजड़े में बंद रखना नहीं चाहिए। पिंजड़े में वे कभी खुश नहीं रह सकते। उनका धर्म है खुले आसमान में उड़ना। तो अब देखेंगे आगे क्या हुआ। मनोज अध्यापक की बात समझ गया। उसे एहसास हुआ कि पंछियों को कभी बांध कर रखना नहीं चाहिए। उन्हें पिंजरे में बंद रखना नहीं चाहिए। मनोज ने चिड़िया का बंधन खोल दिया। चिड़िया को लेकर वह बाहर जाने लगा। चलो बच्चों, हम भी मनोज के साथ बाहर चले और उड़ती चिड़िया को देखें। सभी स्कूल के बाहर आए। मनोज ने चिड़िया को खुली हवा में उड़ा दिया। चिड़िया उड़ गई। बच्चों ने खुशी से तालियां बजाई। चिड़िया को उड़ते देख सारे बच्चे बहुत ही खुश हुए। आशा करता हूं कि आप पूरा पाठ समझे होंगे। अब शब्दार्थ। गर्व यानी अभिमान, आज़ादी, स्वतंत्रता, दबी आवाज में, डरी सी आवाज में। पढ़ो और बोलो, क्या बात है? अच्छा, कहाँ है वह? लेकिन चिड़िया कहाँ रहती है? अभ्यास 2। नमूने के अनुसार दी हुई क्रियाओं का उपयोग करो। नमूना है, मैं चिड़िया छोड़ू। क्रिया यहाँ पर छोड़ना है। मैं चिड़िया छोड़ू, हम चिड़िया छोड़े, वह चिड़िया छोड़े, वे चिड़िया छोड़े। अभी अभ्यास है आगे। कोष्ठक में है पढ़ना क्रिया
किस प्रकार से लिखेंगे? मैं किताब पढ़ूं, हम किताब पढ़े, वह किताब पढ़े, वे किताब पढ़े, मैं खत लिखूं, हम खत लिखें, वह खत लिखे, वे खत लिखे। अभ्यास 3, नीचे दिए हुए वाक्य किसने किससे पूछे हैं? पहला वाक्य, अच्छा कहाँ है वह? यह वाक्य अध्यापक ने मनोज से पूछा। दूसरा, इसे तुम कहाँ रखोगे? अध्यापक ने मनोज से पूछा। तीसरा वाक्य, यह चिड़िया तुम्हें कहाँ मिली? एक बच्चे ने मनोज से पूछा या एक विद्यार्थी ने मनोज से पूछा। चौथा अभ्यास, उत्तर लिखो। पहला सवाल है, मनोज कक्षा में क्या लेकर आया? उत्तर होगा, मनोज कक्षा में एक चिड़िया लेकर आया। मनोज ने कितने रुपये देकर चिड़िया खरीदी थी? मनोज ने 2 रुपये देकर चिड़िया खरीदी थी। तीसरा सवाल, मनोज चिड़िया को कहाँ रखना चाहता था? मनोज चिड़िया को पिंजड़े में रखना चाहता था। चौथा सवाल, मनोज ने चिड़िया को कहाँ उड़ा दिया? उत्तर, मनोज ने चिड़िया को खुली हवा में उड़ा दिया। और आखिरी सवाल, मनोज के बदले तुम्हारे पास चिड़िया होती तो तुम क्या करते? यह भी आप लोगों को सोचकर लिखना है कि आप क्या करते। उत्तर तो आप जानते हैं, आप भी मनोज की तरह उसे खुली हवा में छोड़ देते। आशा करता हूं कि आप पूरा पाठ समझे होंगे। धन्यवाद।